नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका ओम इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हमारे पास ये एक सेट आया है म्यूज़िक सिस्टम का। इसको ऑन करते हैं, इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है दोस्तों कि इसमें जो म्यूज़िक है, आवाज़ है, वो नहीं आ रही है। तो चलो ब्लूटूथ से एफएम मोड कर देता हूँ। देखिए अब इसकी हमिंग और म्यूज़िक बिल्कुल भी नहीं आ रही है। चलिए इसको खोल के देख लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आती है। दोस्तों जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, इसको सब्सक्राइब कर लेना ऐसे मोर वीडियोज़ के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। ठीक तो दोस्तों हमें इसमें लगी ये 62 सी आईसी को चेंज कर देना है और नई आईसी इसमें इंस्टॉल कर देना, आवाज़ ऑटोमेटिक आ जाएगी।